दोस्तों एक पेड़ के नीचे एक शेर सो रहा होता है। तभी शेर को मटन की खुशबू आती है और फिर शेर खुशबू सूंघता सूंघता एक पेड़ के नीचे जाता है। तो वहाँ पर एक मटन का टुकड़ा एक रस्सी के बंधा हुआ होता है। इसके बाद शेर अपने चारों तरफ देखता है तो कोई नहीं होता है और जैसे ही शेर मटन को खाने लगता है पिंजरे में बंद हो जाता है। तभी वहाँ पर दो हाथी आते हैं और शेर को पिंजरे से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन पिंजरा काफी ज्यादा मजबूत होता है। इसके बाद हाथी शेर को पिंजरे समेत खाई में गिरा देते हैं और फिर पिंजरा पत्थरों से टकराता हुआ नीचे जाता है और एक पत्थर पिंजरे के ऊपर गिर जाता है और पिंजरा उछलकर वापस ऊपर आ जाता है। इसके बाद उस शेर ने जो किया उसे देखने से पहले सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ। उसके बाद शेर दोबारा उस पेड़ के नीचे आता है और उस मटन के टुकड़े को खाने लगता है, लेकिन तभी शेर के मुंह में एक छोटा पिंजरा फंस जाता है। दोस्तों ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।